गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, टुडे आई एम हियर टू डिस्कस ए वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्रेडिट क्रिएशन बाय कमर्शियल बैंक्स। वी नो दैट कमर्शियल बैंक्स परफॉर्म टू इंपॉर्टेंट फंक्शंस, दे एक्सेप्ट द डिपॉजिट ऑफ द पब्लिक एंड दे एडवांसिंग लोन्स। तो व्हेन दे एडवांसिस लोन, व्हेन दे ऑफर लोन टू द पब्लिक, दिस इज कॉल्ड क्रेडिट क्रिएशन बाय कमर्शियल बैंक्स। वी विल स्टडी दिस टॉपिक इन वेरी मच डिटेल। दिस टॉपिक इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल द स्टूडेंट्स who are directly or indirectly associated with economics. So, before starting the main topic, credit creation by commercial bank, first we should understand the difference between commercial bank and central bank. Commercial bank and central bank. As I said, commercial banks basically perform two functions, accepting deposit of the public and offering them loan, advancing them loan with the objective of maximization of profit. The objective of commercial banks is maximization of profit. But the central bank perform different functions such as issuing currency notes, banker to the government, banker's bank, credit control. And the objective of central bank is price stability and economic growth of the country. So, commercial banks perform their function with the objective of maximization of profit. And they perform mainly two functions, accepting deposits. And second one is advancing loans. Now, when they accept a deposit, they offer some interest rate, and that interest rate in the banking language is called borrowing rate. Borrowing rate. I am telling you, if the rate at which commercial banks accept deposit of the public is called borrowing rate. हमारे लिए वो interest rate है, लेकिन commercial bank जिस rate पर लोगों के deposit accept करते हैं, उसको वो borrowing rate बोलते हैं. And we know that commercial banks accept mainly two types of deposit, demand deposit and time deposit. Demand deposit and time deposit. Demand deposit are those deposits which are payable on demand, which are payable on demand to the depositors. On the other hand, time deposit is that deposit which can be withdrawn only after the maturity of time. Demand deposit mainly consists of saving bank account and current account, while time deposits refers to recurring deposit and fixed deposit. Now, they also advance loan, and the rate at which commercial banks offer loan to the public is called lending rate. Lending rate. Lending rate is the rate at which commercial banks offer loan to the public. And important fact is that lending rate is always higher than the borrowing rate. Lending rate is always higher than the borrowing rate. Bank जिस rate पर loan देते हैं लोगों को, वो हमेशा ज़्यादा होता है उस rate से जिस rate पर कि वो deposit accept करते हैं. And the important thing is that कि the difference between lending rate and borrowing rate is known as spread. I am telling you a very important topic. Spread. What is spread? Spread in the banking language refers to the difference between the lending rate and borrowing rate. Many times it is also called the ratio of lending rate and borrowing rate, and this is the basically profit of the commercial banks. तो समझ में आया होगा आपको. Important thing ये है कि commercial bank जो loan देते हैं उसी को हम बोलते हैं credit creation. Credit creation is done by commercial banks. But important thing is that, interesting thing is that commercial banks जो loan देते हैं, जो credit create करते हैं, that is many times more than their deposits. होता क्या है कि हम लोग ये सोचते हैं कि commercial banks के पास जितना पैसा आएगा उससे कम ही तो वो loan देगा, लेकिन ऐसा नहीं है. Commercial banks offer loan, create credit, that is many times more than their deposits. कमर्शियल बैंक जितना लोन देते हैं वह उनके डिपॉजिट से कई गुना ज्यादा होता है, और यही इंटरेस्टिंग फैक्ट है. इसी को हमें समझना है अंडर क्रेडिट क्रिएशन बाय कमर्शियल बैंक्स. सो लेट्स स्टार्ट दिस इंपॉर्टेंट टॉपिक अगेन.
because we were just introducing this topic. So now before introducing this topic, we have to understand the assumptions of this topic. And the first assumption is that we have to assume that entire banking system of the country is a one unit. Entire banking system of the country is one unit. जितने banks, commercial banks आपके नाम आप जानते हैं, उन सबको आप एक bank मान करके चलिए। यानी कि यदि एक bank में पैसा निकाल कर दूसरे bank में डाल रहे हैं, तो कोई अंतर नहीं पड़ रहा है, वो पैसा banking system में ही है। और second fact जो हमें समझना है, ये fact भी है, second assumption है, लेकिन ये तो है fact कि banks never offer credit cash in hand. Banks, commercial banks never advances loan cash in hand. Rather, they open an account in the name of borrower and deposit that sanctioned loan into that account. Commercial banks never offer loan credit cash in hand. Rather, they open an account in the name of borrower and deposit that amount in that account. And third important factor assumption is that all the transactions are routed through banks. Maximum use banks के through होता है, मतलब ये हुआ कि यदि आप bank में से पैसा निकाल रहे हैं और किसी को payment किए, तो वो उसे ले जाकर के bank में ही फिर deposit कर दिया। यानी कि सारे के सारे transactions जो हो रहे हैं वो bank के through हो रहे हैं। एक व्यक्ति withdraw कर रहा है, तो दूसरा उस पैसे को deposit कर रहा है bank में, तो पैसे bank में ही circulate हो रहे हैं। Transactions are taking place through banks. तो यदि इन तीन assumptions या facts को हम ध्यान में रखें, तो banks are able to create credit many times more than their demand deposits or total deposits. अब यहाँ दो word और नए हम introduce कर रहे हैं, वो भी आपको समझना है. And these two words are primary deposit and secondary deposit. Primary deposit and secondary deposit. Primary deposit refers to the deposit made by public in the banks. हम आम लोग जब बैंक में पैसा जमा करते हैं, तो वह डिपॉजिट बैंकिंग के लैंग्वेज में क्या है? प्राइमरी डिपॉजिट। बट व्हेन बैंक्स ऑफर लोन, अभी हमने बताया कि वो क्या करते हैं, कि दे डोंट ऑफर लोन कैश इन हैंड, रादर दे ओपन एन अकाउंट इन द नेम ऑफ बोरोवर। तो वो भी तो बैंक ने अकाउंट खोल दिया अपने ही ब्रांच में, तो वो भी तो बैंक के डिपॉजिट में ही शो करेगा। जितना वो लोन दिया वह भी बैंक के डिपॉजिट में ही शो करेगा। एंड दैट डिपॉजिट इज कॉल्ड सेकेंडरी डिपॉजिट और डेराइव्ड डिपॉजिट। जो सेकेंडरी डिपॉजिट है उसका अदर नेम है डेराइव्ड डिपॉजिट। एंड डेराइव्ड डिपॉजिट इज क्रिएटेड बाय द बैंक इटसेल्फ बाय ऑफरिंग लोन्स टू द पब्लिक। और ये सेकेंडरी डिपॉजिट ही क्रेडिट क्रिएशन भी कहलाता है। सेकेंडरी डिपॉजिट इज डेराइव्ड डिपॉजिट, इट इज क्रेडिट क्रिएशन एंड इट इज मेनी टाइम्स मोर देन द प्राइमरी डिपॉजिट्स, दैट इज द डिपॉजिट मेड बाय द हाउस होल्ड इन द बैंक। तो अब ये कैसे होता है? तो सपोज एक से एग्जांपल समझते हैं। सपोज द इनिशियल डिपॉजिट इन द बैंक इज रुपीज 1000। इनिशियल डिपॉजिट मेड बाय पब्लिक इन द बैंक इज रुपीज 1000। नाउ वी नो दैट every commercial bank has to keep a certain percentage of its deposits, certain percentage of its net demand and time liabilities. Net demand and time liabilities. We know that commercial banks accept deposit, those deposits are liability for the commercial bank because they have to return it. And they accept two types of deposit, demand and time liability deposits. And इसको एक साथ बोलते हैं NDTL, नेट डिमांड एंड टाइम लायबिलिटी। इस NDTL का हर बैंक को कुछ शेयर सेंट्रल बैंक के पास रखना होता है, एंड दैट इज नोन एज CRR. CRR इज दैट शेयर ऑफ NDTL दैट कमर्शियल बैंक्स नीड टू कीप विद सेंट्रल बैंक इन द फॉर्म ऑफ कैश रिजर्व्स। And at the same time, commercial banks also need to keep a certain percentage of their NDTL with themselves in the form of liquid assets. And that you know is called SLR. तो ये जब CRR और SLR को बैंक को रखना ही है, जितना डिपॉजिट बैंक के पास आया उसका कुछ हिस्सा CRR और SLR के रूप में बैंक को रखना है। And these together are called LRR, Legal Reserve Ratio. CRR and SLR are together called Legal Reserve Ratio. अब हर बैंक को जितना डिपॉजिट आया उसका एक सर्टन हिस्सा LRR के रूप में रखना है। सपोज कि ये CRR,
SLR जो कि LLR को बनाता है वो 10% हमने एज्यूम कर लिया, दैट आई हैव एज्यूम। तो यदि 1000 बैंक के पास जमा हुआ तो उसने LLR 10% यानी कि 100 रुपीज रेडी रख लिया, ये 100 रुपीज रेडी ये तो रखना ही है, इसमें से लोन नहीं देना है। बाकी बैंक के पास कितना पैसा बचा, तो अब बाकी बैंक के पास कितना बचा, 1000 डिपॉजिट आया, LLR उसको मेंटेन करना है, इसमें से लोन नहीं देना है 100 रुपीज, तो अब बचा कितना 900। वो 900 क्या करेगा, लोन ऑफर कर देगा। यहाँ एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट और, आपको मालूम है कि जितना पैसा हम बैंक में जमा रखते हैं वो सारा पैसा बैंक रेडी नहीं रखता है कि आएंगे डिपॉजिटर उनको देना पड़ेगा। हर बैंक के पास जितने डिपॉजिट आते हैं उसका एक थोड़ा हिस्सा ही वह लोगों के लिए रेडी रखता है, क्योंकि बैंक अपने एक्सपीरियंस से जानता है, बैंक थ्रू देयर हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस नो दैट ऑल द डिपॉजिटर्स विल नॉट विड्रॉ ऑल देयर मनी एट ए पॉइंट ऑफ टाइम, रेदर द विड्रॉवल्स आर ओनली ए सर्टेन परसेंटेज ऑफ द टोटल डिपॉजिट्स। और मान लीजिए कि 10% ही लोग विड्रॉ करते हैं तो 10% ही बैंक लोगों के लिए रेडी रखेगा, बाकी पैसा वो क्या करेगा, लोन दे देगा, क्योंकि कमर्शियल बैंक नोट तो प्रिंट करते नहीं है, वो तो जितना डिपॉजिट आता है उसी में से लोन देते हैं, तो यदि सारा डिपॉजिट रेडी रखेंगे तो लोन कहाँ से देंगे। तो बैंक हमेशा हर पैसा डिपॉजिटर का रेडी नहीं रखते हैं लोन देकर उनको लौटाने के लिए, क्योंकि उनका एक्सपीरियंस बोलता है कि 10% से ज़्यादा विड्रॉवल नहीं होता है, तो उतना वो रेडी रखे और बाकी लोन दिए। तो जैसे ही उन्होंने 900 लोन दिया, ये फिर बैंक के लिए डिपॉजिट बन गया, कौन सा डिपॉजिट, सेकेंडरी डिपॉजिट, और ये 900 बैंक के बैलेंस शीट में डिपॉजिट में शो करने लगेगा। फिर इस 900 का ये बैंक जानता है कि सारा का सारा पैसा डिपॉजिटर एक टाइम में नहीं निकालेगा, और निकालेगा भी तो वो दूसरे बैंक में ले जाकर डालेगा, और हम मान के चले हैं कि एंटायर बैंकिंग सिस्टम क्या है, वन यूनिट है। तो यदि 900 बैंक का डिपॉजिट आया तो अब ये जो लोन दिया था वही बैंक के डिपॉजिट में कन्वर्ट हो गया, तो इसका फिर 10% 90 रुपये वो क्या करेगा, रेडी रख लेगा LLR के रूप में, और बाकी जो रिमेनिंग है वो 810 वो नेक्स्ट पर्सन को, यदि मान लीजिए कि ये लोन दिया ए को तो ये लोन दे दिया उसने बी को, अगले राउंड में बी को लोन दे दिया 810, अब 810 वो क्या करेगा, बैंक के डिमांड डिपॉजिट में सेकेंडरी डिपॉजिट में फिर रिफ्लेक्ट करने लगेगा। वो 810 पूरा आदमी विड्रा नहीं करेगा, उसके लिए 10% 81 अपना रेडी रख लिया और बाकी 729 जो है नेक्स्ट को लोन दे दिया, सी को लोन दे दिया। दिस प्रोसेस कंटिन्यूज एंड दिस प्रोसेस कंटिन्यू टिल ऑल दिस डिपॉजिट इज एग्जॉस्टेड, सबकी सारी की सारी डिपॉजिट जब तक ये खत्म, अब ये 729 यहाँ आ जाएगा, इसका 10% 72.9 रिजर्व रखेगा, बाकी जो रिमेनिंग है वो डी को लोन देगा, एंड दिस प्रोसेस विल कंटिन्यू, दिस प्रोसेस विल कंटिन्यू, दिस प्रोसेस विल कंटिन्यू, और लास्ट में आप देखेंगे कि जो इनिशियल डिपॉजिट 1000 थी उस इनिशियल डिपॉजिट से इसको आप टोटल करें और इसको टोटल करें तो ये देखेंगे तो ये हो जाएगा 10% चूंकि मान लिया है तो ये 1000 हो जाएगा, यहाँ पर देखेंगे तो ये 4000 हो जाएगा, और इसका जब लास्ट तक करेंगे तो ये देखेंगे कि ये हाँ ठीक है सॉरी ये 1000 तो हो गया और ये 9000 हो जाएगा, और ये जो प्रोसेस चलेगा ये जो है ये हो जाएगा 10000 यदि टोटल कर देंगे तो हो जाएगा, ये टोटल हो जाएगा 10000, ये प्रोसेस लगातार चलेगा। ये कैसे हमने किया, तो इसका एक फार्मूला है, और फार्मूला है कि सेकेंडरी डिपॉजिट जिसको कि अभी हमने बताया कि क्रेडिट क्रिएशन भी बोलते हैं, तो सेकेंडरी डिपॉजिट आर क्रेडिट क्रिएशन इक्वल टू 1/LRR इनटू प्राइमरी डिपॉजिट, प्राइमरी डिपॉजिट 1/LRR इनटू प्राइमरी डिपॉजिट, LRR कितना है 10%, तो 1/10% LRR इनटू किया था 10% और प्राइमरी डिपॉजिट है 1000, तो 10% यानी कि 1/10/100, 100 ऊपर जाएगा यानी कि 1 × 100/10 तो ये 10 हो गया, और इनटू 1000 ये टोटल कितना हो गया 10000 रुपीज। 1000 रुपये के प्राइमरी डिपॉजिट से LRR 10% है और बैंक ने टोटल क्रेडिट क्रिएशन किया सेकेंडरी डिपॉजिट जनरेट किया कितना 10000 का। तो इसीलिए हम लोग कहते हैं कि कमर्शियल बैंक के पास जितना डिपॉजिट आता है उससे कई गुना वो ज़्यादा लोन दे देता है, कमर्शियल बैंक इज एबल टू क्रिएट क्रेडिट मेनी टाइम्स मोर देन देयर डिमांड डिपॉजिट।
तो ये हो गया पूरा प्रोसेस क्रेडिट क्रिएशन का। इसमें एक चीज और छूट रही है, जो 1/LRR है, दिस 1/LRR इज नोन एज मनी मल्टीप्लायर, दिस इज नोन एज मनी मल्टीप्लायर, मनी मल्टीप्लायर एंड मनी मल्टीप्लायर इक्वल टू 1/LRR। तो इतने को हम मनी मल्टीप्लायर इनटू प्राइमरी डिपॉजिट भी कह सकते हैं, दैट विल बी द सेकेंडरी डिपॉजिट और क्रेडिट क्रिएशन। दो कंक्लूजन यहां से निकलते हैं। पहला कंक्लूजन ये है कि LRR जितना ही ज्यादा होगा, LRR जितना ही ज्यादा होगा उतना ही क्रेडिट क्रिएशन कम होगा। हायर द LRR लोअर द क्रेडिट क्रिएशन। यदि 20% कर देंगे तो ये देखिए 100/20 हो जाएगा, यानी कि 5000 की क्रेडिट क्रिएशन हुआ। हायर द LRR लोअर द क्रेडिट क्रिएशन, लोअर द LRR हायर द क्रेडिट क्रिएशन, एक तो फैक्ट ये निकला। और दूसरा हायर द प्राइमरी डिपॉजिट हायर द क्रेडिट क्रिएशन, लोअर द प्राइमरी डिपॉजिट लोअर द क्रेडिट क्रिएशन। एंड फाइनली दिस क्रेडिट क्रिएशन हेल्प्स इन इंक्रीजिंग नेशनल इनकम ऑफ द कंट्री, बेसिकली नॉमिनल नेशनल इनकम, बिकॉज इट इंक्रीजेज मनी सप्लाई इन द इकोनॉमी। And this process of credit creation, which is done by commercial bank, is controlled by central bank. The process of credit creation is done by commercial bank and it is controlled by central bank, and that function is called credit control function of central bank, which is the most important function of central bank. And the most important function of commercial bank is credit creation. So I have tried to explain you the things in my fullest manner. मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो से बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। जय हिंद।